घने जंगल में एक छोटा सा शेर का बच्चा रहता था। एक दिन खेलते खेलते वह अपनी माँ से दूर चला गया। चलते चलते उसे पता ही नहीं चला कि वह रास्ता भूल गया है। वह डर गया और जोर जोर से रोने लगा, माँ माँ। तभी एक समझदार हाथी आया। उसने प्यार से पूछा, क्या हुआ छोटे दोस्त? शेर के बच्चे ने कहा, मैं रास्ता भूल गया हूँ। हाथी उसे अपने साथ लेकर जंगल में खोजने लगा। कुछ ही देर में उसकी माँ मिल गई। माँ को देखकर शेर का बच्चा बहुत खुश हुआ। उस दिन से उसने सीखा